मुझे भी अब तक यही लगता था कि हिचकी किसी के याद करने से आती है, लेकिन कल जब क्लास में मुझे अचानक से हिचकी शुरू हो गई तो मेरे साइंस टीचर ने एक ऐसा फैक्ट बताया जो मेरी सोच ही बदल गया। उन्होंने बताया कि हिचकी किसी के याद करने से नहीं बल्कि हमारे पेट में मौजूद इस डायफ्राम के गलत तरीके से कॉन्ट्रैक्ट यानी सिकुड़ने से होती है। ये डायफ्राम एक मसल है जो हमारे लंग्स के बिल्कुल नीचे होता है और रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट होकर हमें सांस लेने में मदद करता है। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, ठंडे कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पी लेते हैं या स्ट्रेस में होते हैं तो ये डायफ्राम कंफ्यूज हो जाता है और अचानक से कॉन्ट्रैक्ट होने लगता है। इसी सडन कॉन्ट्रैक्शन से हम हवा जल्दी से अंदर लेते हैं, वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाते हैं और फिर आती है ये आवाज। अगर तुम भी अब तक हिचकी का रीजन गलत समझते थे तो वीडियो को लाइक करो और कमेंट्स में लिखो साइंस ओपी।